हेलो गाइस, ये देखिए हमारे पास एक एचयू का शाफ्ट है। तो शाफ्ट क्या है, ये बैरिंग पूरा घूम रहा है। पिल्लो को पकड़ के रखना चाहिए, तो पिल्लो के अंदर फ्री हो गया बैरिंग, तो बैरिंग घूम रहा है। ठीक है, तो हमको इसको क्या करना है दोस्तों, ऐसा कोई सिचुएशन आता है तो इसको एक बैरिंग रिप्लेस नहीं करना चाहिए, इसको दोनों का दोनों बैरिंग हमको रिप्लेस कर देना है। ठीक है, दोनों का दोनों नया चेंज कर देना बैरिंग। और अगर बैरिंग नहीं चेंज है तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर शाफ्ट बैरिंग पूरा घूम रहा है। और मेरे चैनल पे पहली बार आए तो दोस्तों लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और कमेंट में जो भी पूछना है दोस्तों कमेंट में पूछें, मैं वीडियो में जवाब देता रहूँगा। ओके गाइस।